वाओ, ये क्या है? जंगल में पावर रेंजर्स। ओ ओ वाओ, ब्लू पावर रेंजर। वाओ ओ वाओ, वॉलेट पावर रेंजर। वाओ, ये तो जंगल है। ओ इसके अंदर कौन है? ओ बर्ड। ओ ओ वाओ, येलो बर्ड। ओ वाओ। ओ एक और बर्ड है। ओ ये कौन सी बर्ड है? वाओ, ऑरेंज बर्ड। वाओ, पक्षी। वाओ वाओ, कितने सुंदर है। वाओ। ओ यहाँ पे कौन है? ओ यहाँ पे रेड पावर रेंजर है। वाओ, ये कौन है? ओ वाओ, रेड। ओ ये कौन है? इसके साथ ही व्हाइट पावर रेंजर। ओ वाओ। ओ ये कौन है? ग्रीन पावर रेंजर। वाओ। ओ ओ वाओ। ओ ओ ये क्या है? ये क्या? ओ ये तो ट्रेन लग रही है। ओ हाँ, ये तो ट्रेन है। इसके तो आंखें भी है। वाओ, ग्रीन कलर की ट्रेन। वाओ। ओ वाओ। ओ ये कौन है? यो जीप। ओ वाओ, जीप। वाओ। ओ वाओ। वाओ। ओ नो। ओ ये कौन है? ओ वाओ, एलिफेंट, टाइगर एलिफेंट। वाओ। हेलो। वाओ। ओ ये क्या है? ओ हेलीकॉप्टर। वाओ, इसको चलाते हैं, चलो। ओ वाओ। ओ चलो, इसको रख देते हैं। ओ यहाँ कौन बैठे हैं? ओ ये तो गाने गाने वाले भैया है। वाओ। ओ इनके हाथ में क्या है ये? ओ ये तो बीन है। वाओ। और इनके हाथ में, ओ ये तो ढोलक है। वाओ। ओ कितने सुंदर है। ओ वाओ, ये क्या है? ओ तोप वाली गाड़ी। वाओ। ओ वाओ, तोप वाली गाड़ी। वाओ। ओ ये क्या है? ओ बुलडोजर। वाओ। ओ वाओ। ओ ओ वाओ, बुलडोजर। वाओ। ओ वाओ, बुलडोजर। यस। ओ ये क्या है? ओ ये तो एम्बुलेंस लग रही। ओ हाँ, ये तो एम्बुलेंस ही है। वाओ, एम्बुलेंस। वाओ। और क्या? ओ ये तो पपी है। ओ वाओ, कितना क्यूट पपी है। वाओ, हेलो हेलो। ओ वाओ, ये क्या है? ये तो ट्रैक्टर है। ओ वाओ, इसके अंदर तो कोई बैठा हुआ भी। ओ किसका कलर कितना अच्छा है। वाओ, ट्रैक्टर। वाओ। ओ ये कौन है? ओ ये तो इस पपी का भाई लगता है। ओ ब्लैक पपी। वाओ, ब्लैक पपी। वाओ। ओ ये क्या है? ओ ये तो ऑटो लग रहा है। ओ हाँ, ये तो ऑटो है। वाओ, ऑटो। वाओ। ओ यहाँ पे क्या? ओ वाओ, एरोप्लेन। ओ इतनी सारी कार्स। ओ रेसिंग कार्स, येलो कार, रेड कार, ब्लू रेसिंग कार। वाओ। ओ ये रेड रेसिंग कार। वाओ, इसको चलो चलाते हैं। ओ ओ वाओ, यो ये। वाओ। ओ ये कहाँ गिर गई? ओ ये तो यहाँ डंपर में गिर गई। नो, चलो दूसरी कार, तुम भी चलो। ओ चलो। वाह। ओ ये नीचे गिर जाएगी ये तो। चलो। वाह। ओ ये भी नीचे गिर गई। नो, चलो बाकी सब कार, तुम भी चलो। ओ वाह, येलो कार जा रही है अब। ओ वाह। ओ अब रेड कार। वाह, अब इसे नहीं गिराएगा। ओ येलो रेड कार तो रुक गई। वाह। ओ ब्लू कार, ब्लू कार जा रही है, जा रही है। ओ वाह। ओ ब्लू कार ने रेड कार को और येलो कार को धक्का मार के नीचे गिरा दिया। नो। ओ अब ब्लू कार वहीं खड़ी है। वाह। ओ एक और ब्लू कार। वाह, रेसिंग कार, सुपर रेसिंग कार। वाह। इस वाली कार ने ब्लू कार को नीचे गिरा दिया। नो। ओ ओ यहाँ पे तो दो कार और है। वाह। ओ ये भी नीचे जाके गिर गई। नो, डंपर में गिर गई। वाह। ओ वाह। ओ डंपर। वाह, इतना बड़ा डंपर। वाह। ओ यस। ओ यस।
वाओ। ओ वाओ, ये कौन है? ये तो हॉर्स राइडर है। वाओ, हॉर्स राइडर। वाओ। ओ ये कौन है? ओ गिलहरी। वाओ। ओ ये कौन है? ओ फादर पिग। वाओ। हेलो हेलो। ओ ये कौन है? ओ पेपा। ओ जॉर्ज। हेलो। वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। ओ वाह। ओ एवेंजर्स, आयरन मैन, थॉर, आंट मैन, हल्क। यस, आई एम हल्क। ओ वाह, कैप्टन अमेरिका। वाह। ओ हमें तो सी को ढूंढने जाना था आज। अगर आपने ए और बी को ढूंढने वाली वीडियो नहीं देखी तो जाके वो भी वीडियो जरूर देखिए। तब तक के लिए हम सी को ढूंढने जाते हैं। चलो चलो पेपा पिग, चलो एवेंजर्स, बुलडोजर में बैठो, चलो आ जाओ। यस यस, चलो जॉर्ज एंड पेपा, बुलडोजर में बैठो। वाओ। चलो एवेंजर्स, तुम भी बुलडोजर में बैठो, सी को ढूंढने चलते हैं। सी फॉर कैट। वाओ। ओ वाओ, चलो हम ढूंढने चलते हैं सी को। चलो बुलडोजर। वाओ। चलो हमें सी ढूंढने जाना है। चलो। वाओ। ओ ये क्या है यहाँ पे? ओ ये तो मेट्रो लग रही है। वाओ। ट्रेन। वाह। ओ ये क्या है? ओ ओ ये तो मेट्रो ट्रेन की रेल है। वाओ। ओ एक और ट्रेन। वाओ। ओ एक और पटरी। वाओ। ओ ये क्या है? ओ वाओ, एक और पटरी। वाओ। चलो पहले इसे बनाते हैं। आओ चलो हम ट्रेन बनाते हैं। चलो। वाओ। ओ वाओ। ओ पटरी जुड़ गई। वाओ। ओ और एक और पटरी। वाओ। चलो इसे भी जोड़ते हैं। वाओ। ओ वाओ, एक और पटरी। वाओ, इसे भी जोड़ते हैं। वाओ। अब इसके ऊपर ओ ये क्या है? ओ ये तो इनके सिग्नल है। चलो इन्हें भी लगा देते हैं। यहाँ पे एक, यहाँ पे नहीं तो ये तो गिर गया। वाओ। ओ वाओ। ओ ये तो ट्रेन रोकने का है। वाओ। ओ ये क्या है? ये सिग्नल। वाओ। ओ ये क्या है? वाओ, मेट्रो। ओ मेट्रो तो नीचे गिरी। ओ वाओ, मेट्रो। वाओ। ओ ओ वाओ। ओ वाओ, मेट्रो। वाओ। ओ वाओ। ओ वाओ। ओ ओ मेट्रो। वाओ। चलो हमें तो सी को ढूंढने जाना है। चलो एवेंजर्स और पिग, चलो हमें सी ढूंढने जाना है। चलो। वाओ। चलो पहले हम देख लेते हैं यहाँ मिट्टी में, यहाँ पे तो नहीं है सी। चलो जाओ कैप्टन अमेरिका, तुम देख के आओ। ओके। वाओ, यहाँ पे लगता है यहाँ कुछ है। ये क्या है? ओ ओ ये तो इंसेक्ट है। ओ बहुत बड़ा, इसे फेंक दो। ओ यहाँ पे कुछ है। ये क्या है? वाओ। ओ ओ एरोप्लेन, रेड एरोप्लेन। वाओ, ये तो रेड एरोप्लेन है। वाओ। ओ यहाँ पे भी कुछ है। वाओ, ये क्या है? ओ ओ ये तो ब्लू एरोप्लेन है। वाओ, ब्लू एंड ग्रीन। ओ नाइस। वाओ। और कुछ है यहाँ पे? ओ ये ओ और कुछ नहीं है यहाँ पे। यहाँ तो सी हमें मिला ही नहीं। चलो हमें कहीं और ढूंढने देखना पड़ेगा। चलो। ओ सी तो यहाँ पे है। यहाँ ये तो पावर रेंजर्स के पास है सी। चलो पेपा पिग के पास, हमें उन्हें बताना पड़ेगा सी यहाँ पे है। ओ बुलडोजर, चलो हमें ढूंढना पड़ेगा सी को। चलो। ओ ये हमने पावर रेंजर्स को घेर दिया। जाओ हल्क, सी को लेके आओ। वाओ। ओ वाओ, सी। यस। ओ यस, हमें सी मिल गया। वाओ। ओ, सी हमें मिल गया। वाओ। यस। चलो।
वाह, हमें सी मिल गया। चलो वाह, ओ वाह, यस, हमने सी को ढूंढ लिया। यस जॉर्ज, चलो अब हमने सी ढूंढ लिया है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में डी ढूंढेंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए अगली वीडियो को देखने के लिए कि हम डी को कैसे ढूंढते हैं। तब तक के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।